हेलो एवरीवन, सलाम नमस्ते, वेलकम बैक टू माय चैनल। और ये जो वीडियो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये है पिछले वीकेंड का। पिछले वीकेंड हम लोग एक छोटी सी ट्रिप पर गए थे और ये ट्रिप थी वडवाना के लिए। वडवाना एक छोटी सी जगह है बट बहुत ही फेमस सी जगह है। एक फेमस वेटलैंड और इको कंपोजिट साइट है ये, और ये वडोदरा से कुछ 48 किलोमीटर्स दूर है। ये बेसिकली एक बर्ड सैंक्चुरी है, तो हम लोग इसके लिए सुबह सुबह ही निकल गए थे। देखिए सनराइज़ भी नहीं हुआ था और हमने हमारी जर्नी स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि जो बर्ड सैंक्चुरीज़ होती है और इस तरह की साइट्स होती है वहाँ पे सुबह सुबह जाने का ही मज़ा है। जैसे जैसे धूप बढ़ने लगती है तो बर्ड्स जो हैं वो फिर दिखना कम हो जाती हैं, तो इसके लिए हम सनराइज़ से पहले ही निकल दिए थे। कुछ 48 किलोमीटर का रास्ता है रफली, और सुबह के वक्त कुछ उतना ट्रैफिक नहीं होता है, लेकिन फिर भी क्योंकि गांव का रास्ता है और हम गूगल मैप्स की हेल्प से वहाँ पे पहुँचे थे, तो कुछ 1.5 घंटे जैसा हमको वक्त लगा था। हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि रोड्स पर उतना रश नहीं होगा, लेकिन सिटी में जब तक थे तो रश तो था ही। जैसे जैसे हम लोग सिटी से बाहर निकलने लगे तो रश कम होने लगा। तो मैं आपको बता रही थी वडवाना के बारे में। ये छोटी सी जगह है, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में नहीं पता है, लेकिन जितने भी बर्ड वॉचर्स हैं और वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स हैं उनको इस जगह का नाम ज़रूर पता होगा, आई एम श्योर। दुनिया भर से तरह तरह के बर्ड्स यहाँ पर आते हैं और फोटोग्राफर्स भी। वो फ़ोटो खींचने के लिए बहुत ही अच्छी जगह है। लोग घंटों वहाँ बैठे रहते हैं एक अच्छी फ़ोटो निकालने के लिए। और हम जब पहुँचे तो हमने भी बहुत से लोगों को वहाँ पर देखा, वो अपने बड़े बड़े जूम लेंस लेकर बैठे हुए थे। तो वडवाना जो है ये बेसिकली एक वेटलैंड है, और जो उसका जो पानी है उसकी वजह से जो आसपास के लगभग 25 गांव हैं उनको इरिगेशन के लिए पानी मिलता है, वाटर सप्लाई होती है। और ये जो बर्ड सैंक्चुरी है, बर्ड सैंक्चुरी भी है वडवाना बेसिकली। तो यहाँ पे दुनिया भर से बर्ड्स माइग्रेट करते हैं, और ये जो एक वक्त होता है ना अक्टूबर से मार्च, तो हम लोगों ने इसके लिए अपने फ्रेंड लोगों से बहुत R&D की थी। तो बहुत नॉलेज गेन करने के बाद पता चला कि हाँ अक्टूबर से मार्च ही बेस्ट टाइम है वहाँ जाने का। तो इसलिए हमने सोचा कि चलो एक छोटी सी ट्रिप बना ली जाए। बाय द वे ये जो ट्रिप हमारी थी ये प्लान नहीं थी। और ये देखिए उधर है गुजरात का एयरपोर्ट। ये नया एयरपोर्ट बना है गुजरात में। इसके पीछे जो है वो पुराना वाला है, वो थोड़ा छोटा था। और ये जो पॉन्ड है ये पहले लोटस से भरी होती थी। मैं कैप्चर करना चाह रही थी लोटस, लेकिन अभी ये समहाउ खाली है, आई डोंट नो व्हाई। और चलते चलते सनराइज़ भी होने लगा। मैं ट्राई कर रही थी सनराइज़ की ग्लिम्स लेने के लिए। वो देखिए एक छोटा सा ऑरेंज जैसा सन दिख रहा है। तो वडवाना में बेसिकली स्टे की भी फैसिलिटी है, पर हमारा ये ट्रिप अनप्लान था। हम लोगों ने बस ऐसे ही रात को सोने से पहले डिसाइड किया कि हाँ कल वहाँ चलते हैं। तो हम लोगों ने एज सच कुछ प्लानिंग्स नहीं की थी। बाकी जो लोग प्लानिंग्स के हिसाब से आते हैं तो उनके लिए वहाँ पे स्टे का भी पूरा इंतज़ाम है। जो लोग स्टे करते हैं रिजॉर्ट्स में उनको एक्सपर्ट गाइड्स भी मिलते हैं और बाइनोकुलर्स भी मिलते हैं साइट सीइंग के लिए। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है सन। और हम आ चुके हैं हाईवे पे। ये हाईवे स्ट्रेट टू मुंबई जाता है। सुबह सुबह आप कोई डेस्टिनेशन लेके ट्रैवल करने निकले तो उसका तो मज़ा कुछ और ही है, लेकिन अगर ऐसे भी निकल जाए तो ठंडी ठंडी हवा, उगता हुआ सूरज, उड़ते हुए पंछी, मतलब इतना अच्छा मूड आपका लिफ्ट कर देते हैं ना कि आप हफ्ते भर के लिए रिफ़्रेश्ड हो जाते हैं। एटलीस्ट मेरे साथ तो ये होता है। और हाईवे से हम उतर चुके हैं, और ये जो आप रोड देख रहे हैं ये है एक्चुअली गुजरात स्टेट हाईवे 11। और ये सेम रोड जाता है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के लिए। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो जहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत बड़ा सा स्टैच्यू बनाया गया है अभी हाल फिलहाल।
और ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू है। हाइट है अप्रॉक्सीमेटली 182 मीटर्स। तो ये जो सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो स्टैचू बनाया गया है, जिसे स्टैचू ऑफ यूनिटी बोलते हैं, ये सरदार सरोवर डैम पर बनाया गया है। हम लोग वहाँ 2-3 बार विज़िट कर चुके हैं, पर स्टैचू अभी तक नहीं देखा है। बाय द वे, इस बार भी हम वहाँ नहीं जा रहे हैं। ये रोड का डेस्टिनेशन तो है स्टैचू ऑफ यूनिटी, लेकिन हम लोग पहले ही मुड़ जाएंगे टूवर्ड्स विलेज वडवाना। और गांव में एंट्री लेते ही ये छोटे छोटे डैम्स और कैनाल्स दिखने लगे हैं। डेस्टिनेशन पे पहुंचने का तो मज़ा बहुत आया ही, आई वोंट लाई। बहुत ही सीनिक ये जगह थी। ये देखिए, रास्ते में हमको लोटस मिले। ये एक पॉन्ड था जिसमें बहुत सारे वाइट लोटस थे। इसके पीछे भी मैंने एक पिंक लोटस वाला पॉन्ड देखा था। मैंने मेरे हस्बैंड को इंसिस्ट भी किया कि वो रोक ले, बट वो नहीं रुके, बिकॉज़ हम लोगों को एक्चुअली डेस्टिनेशन पे जाने की जल्दी थी, वरना फिर शायद हमको बर्ड्स देखने नहीं मिलते। और इस तरह लोटस और मतलब कोई भी फ्लावर्स हों या वेजिटेबल्स हों या फ्रूट्स हों, उन्हें देख के मेरा मन तो बाग बाग हो जाता है। मैं यहाँ से जाना ही नहीं चाह रही थी, जबकि मेरे हस्बैंड इतना इंसिस्ट कर रहे थे कि ये वो नहीं है जगह यार, अभी हमको आगे जाना है। तो मन मार के हम लोग आगे आ गए। हम लोग ने एज इन मैं उन लोटस को और थोड़ी देर निहारना चाहती थी। और ये फाइनली हम लोग आ गए हैं साइट पर। बेसिकली ये वडवाना जो बर्ड सेंचुरी है, जो लेक है, उसका एक एंड है। हम लोगों ने यहाँ से एंट्री लिया और हम लोगों को लगा कि शायद बस यही है, तो हम लोग यहीं थोड़ा देर रुक गए। बहुत सारे बर्ड्स थे यहाँ पे भी। और इस वक्त जो ठंडी ठंडी हवा लग रही थी ना, उसका तो क्या कहने। मतलब फॉर अ मिनट एसी की कोई कमी महसूस नहीं हो रही थी। मतलब भगवान ने क्या जन्नत बनाई है दुनिया भी, अगर उस नज़र से हम दुनिया को देखें तो। पहुँचते पहुँचते हमें थोड़ा सा लेट हो ही गया। सनराइज़ हो चुका था, तो बर्ड्स उतने ज़्यादा हमें नहीं दिख रहे थे। अगर आपको मेरे पीछे कोई बैकग्राउंड नॉइज़ आ रही है तो प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी। एक्चुअली मेरा वॉशिंग मशीन ऑन है। गुजरात को भगवान ने बहुत सारी नेमतें दी हैं। जो लोग साइट सीइंग के फ़ैन हैं, तो गुजरात में बहुत सारी ऐसी जगह है जो अनटच्ड है, तो वहाँ जाने का एक अलग ही मज़ा है। आप अगर घूमना चाहें तो एक साल भी ऐसी सब जगहों को डिस्कवर करने के लिए मेरे हिसाब से कम है। आसपास के छोटे मोटे गाँवों में इतने अच्छे अच्छे साइट्स आपको मिल जाएंगे। हम लोग पिछले 8 साल से वडोदरा में हैं और इतनी जगह डिस्कवर कर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद लगता है कि अभी भी बहुत कुछ देखना बाकी है। और ये देखिए, मेरे हस्बैंड लग गए हैं फ़ोटो खींचने। वो शौकियाना तौर पे फ़ोटोग्राफी करते हैं, तो बर्ड्स के फ़ोटो तो वो नहीं निकाल पाए। देखिए, वन ऑफ हिज क्लिक। तो आई वाज सेइंग, बर्ड्स की फ़ोटो वो नहीं निकाल पाए क्योंकि उसके लिए एक बड़ा वाला अच्छी क्वालिटी का जूम लेंस चाहिए होता है, क्योंकि बर्ड्स बहुत ज़्यादा मूव करते हैं। वो हमारे पास नहीं है, तो जो अपना जो DSLR है, उससे जितना कुछ कैप्चर हुआ वो करने की कोशिश की है। और ये जाने कौन से फ्लावर्स हैं, मिनिएचर लोटस जैसे लगते हैं, मिनी लोटस जैसे, पर बहुत सुंदर थे ये। मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि अगर हम और थोड़ा जल्दी आते तो बहुत ज़्यादा बर्ड्स मिलते, पर जितने बर्ड्स दिख रहे हैं मैं तो उन्हें ही देखकर बहुत खुश हो गई हूँ। शहरों में हमको ये नज़ारा कहाँ मिलता है।
दूर दूर तक जहाँ तक नज़र जाए सिर्फ पानी ही पानी था। और जैसा कि हम लोग ज़ू वगैरह में जाते हैं या इस तरह की जगह पर जाएं तो वहाँ एक अजीब सी स्मेल होती है, पर सरप्राइजिंगली इस जगह पे बिल्कुल कोई स्मेल मुझे फ़ील नहीं हुई। और मेरी डॉटर हो गई है बहुत खुश। दोनों बारी बारी से फूल को ऑब्जर्व कर रहे हैं। दे आर सेइंग हाय टू यू। तो यहाँ पर जो लेक आप देख रहे हैं, हालांकि ये है तो पार्ट ऑफ द मेन लेक, पर हम लोग को लगा था कि यही है मेन लेक। तो जो मेन लेक है वो बहुत बहुत बड़ी है और आप पैदल चल के तो उसे कवर भी नहीं कर सकते हैं। और ये गुजरात की सेकेंड लार्जेस्ट लेक है। और ये मेरे फोटोग्राफर हबी जगह जगह वो ढूंढ रहे हैं कि इन चीज़ों की अच्छी सी फ़ोटो निकाली जाए। और मेरी चिप एंड डेल खुद ही रोम कर रही हैं, उन्हें मम्मी डैडी की गाइडेंस की ज़रूरत नहीं है। एंड देन हियर ये देखा आपने एक बर्ड, आप देख पा रहे हैं इसे, पर मेरे हस्बैंड इसको नहीं देख पा रहे थे। इसके ऊपर हमारी लगभग 10 मिनट्स आर्गुमेंट चली है। वो बिल्कुल इसको नहीं डिस्कवर कर पाए। इसका कलर एकदम मिट्टी जैसा था। और यहाँ मेरे हस्बैंड निकाल रहे हैं एक और फ़ोटो, एक्चुअली कोशिश कर रहे हैं। और ये है वो फ़ोटो जो उन्होंने क्लिक किया, है ना मास्टरपीस। वो बर्ड्स की फ़ोटो लेना चाह रहे थे बट अनफॉर्चुनेटली इस लेंस से पॉसिबल नहीं था। हम लोग को एक्चुअली आगे भी जाना था क्योंकि लेक आगे भी है, लेकिन मेरे बच्चे लोग इस जगह से जाना ही नहीं चाह रहे थे, इसलिए हमें और थोड़ा टाइम लगता ही गया। और जैसे जैसे धूप बढ़ जाती है तो ऐसी जगहों का ना थोड़ा आने का जो एक सिग्निफिकेंस होती है वो कम ही हो जाती है, क्योंकि देन जो बर्ड्स वगैरह होते हैं वो उतना अच्छी तरह नहीं दिख पाते हैं, वो उतना नज़र में नहीं आते हैं। मैं एक्चुअली कार से ही कैप्चर करने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि ये एक बहुत बड़ा डिस्टेंस था और पैदल चलना इस पे मुमकिन नहीं है। और इस एरिया का जो भी सिग्निफिकेंस है, जो भी यहाँ पे बर्ड्स हैं, उनका इम्पोर्टेंस, उनके नाम, वो सब एक गाइड की हेल्प से ही जानना हो पाता है। आपके साथ एक गाइड हो तो एक अच्छा ओवरव्यू और नॉलेज मिल पाती है, पर हम लोग खुद से ही घूम रहे थे तो उतना तो हम लोग को नहीं पता चला कहाँ पर क्या है देखने के लिए, क्योंकि ये ट्रेल भी बहुत लंबी थी। तो हम लोग कार में से ही जितना हो सकता था साइट सीइंग कर रहे थे और जितना भी मैं कैप्चर कर पाई वो बेसिकली पैसेंजर सीट से ही मैंने किया है। और अनदर फैबुलस शॉट फ्रॉम माय हस्बैंड्स कैमरा।
तो वडवाना जितना खूबसूरत है और जितना माइटी है, मैं इसका शायद 5% भी आपको नहीं दिखा पाई हूँ, क्योंकि कैमरा से देखें और अपनी आंखों से देखें दोनों बातों में फ़र्क आ ही जाता है। उस साइड पर खड़े होकर वहाँ की हवा महसूस करना, वहाँ की ऑरा को फील करना, और अपनी आंखों से जब हम वो पेड़ पौधे, फूल पत्ते, वो जानवर, वो बर्ड्स देखते हैं तो उसका एक अलग ही एक्सपीरियंस होता है। वो बात कैमरे की नज़र से देखने में नहीं आ पाती, बट स्टिल सब लोग हर जगह पहुंच पाएँ ये भी बेसिकली ज़रूरी नहीं है। तो ऐसी जगह पे फिर कैमरा ही काम आता है, कैप्चर करनी पड़ती हैं चीज़ें। मेरे घर वाले भी ये वीडियो देखेंगे एंड दे विल, आई एम श्योर, फील वेरी हैप्पी। आप देखिए जहाँ तक नज़र जाती है पानी ही पानी है, ढेर सारा पानी। और अमेजिंग बात ये कि सारा पानी साफ़ है। इतने वहाँ बर्ड्स हैं लेकिन उसके बावजूद पानी साफ़ है। प्रकृति महान है, प्रकृति के अपने ही तरीके हैं चीज़ों को मैनेज और ऑर्गेनाइज करने के। और ये देखिए दूसरे एंड पे हमें मिले मंकीज़। तो मेरी चिप एंड डेल चाहती थी कि हम उनको थोड़ा नज़दीक से देखें। पास तो हम नहीं जा सकते, पर हाँ हम लोग कार से उतर के उन्हें देखने लगे थे। ऐसी जगह आकर फील होता है कि ज़मीन पर स्वर्ग का एक पार्ट भगवान ने छोड़ दिया है। मुझे मालूम नहीं आपको कितना पसंद आता है ऐसी जगह पे जाना, लेकिन जितनी भी चीज़ें अनटच्ड होती हैं, वर्जिन होती हैं, मुझे ऐसे साइट सीइंग करना बहुत अच्छा लगता है। नेचर ने इतनी चीज़ों से हमें नवाजा है, देखकर एकदम ही मतलब इतनी मन को शांति मिलती है, मुझे बहुत रिलैक्स फील होता है। तो बस यहीं तक का था मेरा आज का वीडियो। एक नए वीडियो के साथ जल्द हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए आप रखें अपना ढेर सारा ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब। बाय बाय।